Sir, I take the opportunity to speak on the first batch of 12 demands pertaining to key departments such as revenue, roads and building, state legislature, social welfare, minority welfare, tribal welfare, women, child and disabled welfare, backward classes welfare, civil supplies, excise, sports, youth services, and tourism and culture, sir. Sir, to begin with, on revenue, registration and relief, sir. सर, मैं ये बात आपसे कहना चाहता हूं कि जब हम रेवेन्यू और रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता कि सबसे ज़्यादा अगर ज़मीनात गई हैं तो वो मुसलमानों की ज़मीनात गई थी। आज़ादी के बाद से लेकर आज तक इनाम एबॉलिशन एक्ट हो या जागीर एबॉलिशन एक्ट हो, एग्रीकल्चरल सीलिंग एक्ट हो या अर्बन लैंड सीलिंग एक्ट हो, और इन सारे क़ानून के ज़रिए हज़ारों नहीं लाखों एकड़ से मुसलमान अपनी ज़मीनात से महरूम हुए और ऐसे तबाह बर्बाद हुए जो कल तक जागीरदार या इनामदार कहलाता था। सुबह का सूरज निकला और उसकी जागीरें लुट गईं, उसके मनसब लुट गए, इनाम लुट गया, महलात वीरान हो गए और वो साइकिल और रक्षा या बंडी ढकेलने पे मजबूर हो गया। ऐसे इन हालात के बाद मुसलमान उठने की कोशिश करता रहा और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपनी मौसर नुमाइंदगी के ज़रिए वो मायूसी के शिकार मुसलमानों के दिलों से मायूसी को मिटाने की एक भरपूर कोशिश की। ऐवानों में उनके हक़ के लिए जिद्दोजहद करने लगी और उनके नाइंसाफ़ी पर आवाज़ उठाने लगी। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की अपनी एक तारीख़ है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कभी इज़हार हक़ से मुँह नहीं मोड़ा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कभी भी अपनी ज़िम्मेदारियों से मुँह नहीं मोड़ा, इस बात की परवाह नहीं की कि उसको क्या मिलता है, लेकिन अपनी जिद्दोजहद को जारी रखा। और यही जिद्दोजहद थी कि मेरे मरहूम सदर और मेरे वालिद सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी आंध्र प्रदेश की असेंबली में 1960 के दहे में दाखिल हुए, तन्हा आए थे, और उनकी जिद्दोजहद थी और उनकी कोशिशें थीं कि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ अराकीन असेंबली तेलंगाना असेंबली में मुसलमानों की मसाइल की नुमाइंदगी कर रहे हैं और इख्तिदार तक मुसलमानों के मसाइल को पहुंचाने की एक भरपूर कोशिश कर रहे हैं। ये सिर्फ ज़बानी जमा खर्च नहीं बल्कि एक हकीकत है कि हम कोशिश कर रहे हैं। और जब मैं रेवेन्यू और ज़मीनात की बात करता हूं तो स्पीकर साहब, मैं हुकूमत की तवज्जो इस बात पर ज़रूर लाना चाहता हूं कि औक़ाफ़ी ज़मीनात आज कई तबाह बर्बाद हो रही हैं और बार बार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन औक़ाफ़ी ज़मीनात की जो तबाही के बारे में ज़िक्र करती रही। खैर, वो एक लंबी बहस है, मैं बड़ी बहस में गए बगैर सिर्फ मुख्तसरन ये कहूँगा कि कई मौकूफ़ा जायदादों का डिस्प्यूट गवर्नमेंट से है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से है, और इस डिस्प्यूट की वजह यह है कि माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट का वजूद 1980 के दहे में आया और उसके बाद में ये रेवेन्यू, उससे पहले सारी ज़मीनात चाहे वह एंडोमेंट की होने दीजिए चाहे वो वक्फ की होने दीजिए, रेवेन्यू डिपार्टमेंट इन ज़मीनात को देखता था। 1980 के दहे के बाद में जब एंडोमेंट की लैंड, टेम्पल लैंड्स एंडोमेंट को दी गई और फिर दरगाहों की लैंड वक्फ बोर्ड के हवाले की गई, तो उस वक्त बराबर से उसमें जो भी एंट्रीज करनी थी नहीं हुई, और उसकी वजह यह है कि कई औक़ाफ़ी ज़मीनात को, दरगाहों के ज़मीनात को गवर्नमेंट लैंड कहा जाता है। तो मैं हुकूमत से पुरज़ोर अपील करूंगा और मुतालबा करूंगा कि ये जो एक डिस्प्यूट जो गवर्नमेंट लैंड और वक्फ लैंड्स में है, इसके लिए आप बिठाकर कोई तस्वीया करिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि गवर्नमेंट लैंड डिक्लेयर होने के बाद 80 से लेकर आज तक कई सरकारी दफातर आ गए या उस पर कोई कंपनीज आ गई
یا حکومت نے ان کو کسی ملٹی نیشنل کمپنیز کو الاٹ کیا ہے اور انہوں نے اپنے سرگرمیوں کا آغاز کیا ہے، تو میں ہرگز و قطع یہ مطالبہ نہیں کروں گا کہ ان سرگرمیوں کو روکا جائے یا ان سے زمینات واپس لی جائیں یا پھر ان کو جو دیا گیا ہے اس کو روک لگا دیا جائے۔ میں یہی کہوں گا کہ کوئی قابل قبول حل تلاش کیا جائے اور اس حل کے ذریعے جو کچھ بھی ہوتا ہے، رقم ہو یا کچھ بھی اس کا حصہ پیسہ ہو، وقف بورڈ کے حوالے اگر کرتے ہیں تو وقف بورڈ بھی اچھے سے کام کرے گا۔ یہ ایک مطالبہ میں بار بار رکھ رہا ہوں، امید کرتا ہوں کہ حکومت اس پر سنجیدگی سے غور کرے گی۔ اور دوسرا میرا مطالبہ اس وعدے کو یاد دلانا ہے جو وعدہ اس ایوان میں کیا گیا تھا۔ میں نے آج سے 4 برس پہلے مطالبہ کیا تھا، بعد میں پھر 2 برس بعد بھی کیا، لاسٹ سیشن میں بھی کیا کہ پرانے شہر میں ایک رجسٹریشن آفس کے قیام کی ضرورت ہے۔ اس پر اعلان کیا گیا تھا کہ ہاں ضرور ہم پرانے شہر میں بلہ گڑے میں ایک رجسٹریشن آفس لائیں گے۔ محترم سپیکر صاحب، اعظم پورے میں ایک رجسٹریشن آفس ہے اور اس کے بعد پرانے شہر میں اگر اپنے میرج کا رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں تو رجسٹریشن آفس نہیں ہے، اور اگر پھر ہم اپنے زمینات کا رجسٹریشن کرانا چاہتے ہیں تو پرانے شہر کے بڑے حصے میں نہیں ہیں۔ تو حکومت نے ہمارے اس مطالبے پر پازیٹو ریسپانس دیا اور کہا کہ ہاں بلہ گڑے میں ایک رجسٹریشن آفس کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ تو میں اس وعدے کو یاد دلاتے ہوئے پھر سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس رجسٹریشن آفس کا قیام عمل میں لائیے۔ چھوٹی سی بات ہے حکومت کے لیے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اور میں اس کے ساتھ ساتھ ریونیو کے تعلق سے یہ بھی بات کہوں گا کہ میں کے ٹی آر صاحب کا ممنون ہوں، مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے مطالبے پر چیف منسٹر صاحب سے جب ہم نے نمائندگی کی تھی تو چیف منسٹر صاحب نے کے ٹی آر صاحب کو ذمہ داری دی تھی کہ پرانے شہر میں قبرستانوں کی زمین کم ہو رہی ہے، تو ہم نے حضرت فقیر ملہ کی اس وقت عارضی کے تعلق سے رنگا ریڈی میں جو زمین ہے اس کی نشاندہی کی تھی، تو فوراً چیف منسٹر صاحب کی ہدایت پر کے ٹی رامارا صاحب نے رنگا ریڈی کلیکٹر کو بول کر 33 ایکڑ آراضی مسلم میتوں کے تدفین کے لیے قبرستان کے لیے وہ زمین دلا دی، اور 18 ایکڑ اس میں سے دینی ہے۔ اگر 18 ایکڑ بھی مل جاتی ہے تو مکمل وہ پوری 50 ایکڑ زمین مل جائے گی، کیونکہ شہر میں حیدرآباد میں سب سے بڑا مسئلہ ہے تو میتوں کے تدفین کا مسئلہ ہے۔ تو میں پھر سے چیف منسٹر صاحب سے اس میں مزید ایک نمائندگی کرنا چاہتا ہوں، ایک درخواست پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جو زمین دی گئی ہے اس میں چٹان ہے، پہاڑ ہے، آپ ایک ماڈل پورے ڈسٹرکٹس میں قبرستان شمشان ڈیولپ کر رہے ہیں، کچھ تھوڑی سی رقم اگر آپ اس فقیر ملہ کے رنگا ریڈی کے اس قبرستان کو اگر دیں گے تو یہ قبرستان کی پہاڑوں کو چٹانوں کو توڑ کر ایک خوبصورت ایک ماڈل قبرستان بنایا جا سکتا ہے۔ تو میں امید کروں گا کہ حکومت اس میرے مسئلے اٹھائے ہوئے مسئلے پر ضرور، یہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اور رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ کے اور اوقافی زمینات کے تعلق سے میں نے جو کہا ہے اس پر ضرور سنجیدگی کے ساتھ غور کرے گی۔ اور پھر میں آگے بڑھتے ہوئے محترم اسپیکر صاحب آپ کو ضرور یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ لوگ آج سوال کرتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین نے کیا کیا اور مجلس کی نمائندگی کے بعد مجلس نے کیا حاصل کیا۔ تو میں ان لوگوں کو جواب دینا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین ہی تھی جس کی نمائندگی پر ملک میں پہلی مرتبہ وزارت اقلیتی بہبود قائم کی گئی۔ مجلس کی نمائندگی پر ملک میں پہلی مرتبہ اقلیتی بہبود کا علیحدہ بجٹ آندھرا پردیش میں بنایا گیا۔ مجلس ہی کی نمائندگی پر مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا قیام عمل میں لایا گیا۔ 1975 میں مجلس ہی کی نمائندگی پر اردو اکیڈمی کا قیام عمل میں لایا گیا۔ یہ اس بات سے کوئی انکار نہیں کرے گا کہ مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی اور جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ مسلمانوں کو 4% تحفظات فراہم ہوئے۔ مجلس اتحاد المسلمین ہی کی جدوجہد ہے۔ آنریبل اسپیکر سر، جب میں یہاں پہ کھڑے ہو کر اقلیتی بہبود کی اگر بات کرتا ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے اس بات پر کہ میں 1999 میں پہلی مرتبہ ایوان میں داخل ہوا تھا، اور جب ایوان میں داخل ہوا تو اقلیتی بہبود مائنورٹیز کا بجٹ جو سپینڈ ہوتا تھا وہ سنگل ڈیجٹ میں تھا۔
सिंगल डिजिट में था, चाहे तेलुगु देशम हुकूमत हो या कांग्रेस हो, तो सिंगल डिजिट में था। लेकिन हमने जिद्दोजहद की और बार बार ऐवान में उठकर अक़लियतों के हक की लड़ाई लड़ी, मुसलमानों के वास्ते लड़ाई लड़ी, और उसका नतीजा कि मैं कहूंगा कि मेरे पास पूरे फिगर्स हैं जिसके जरिए मैं बता सकता हूं कि मैं एमआईएम लेजिस्लेटर पार्टी का फ्लोर लीडर 2004 में बना, और जब 2004 में बना तो उस वक्त माइनॉरिटीज का बजट सिर्फ 36 करोड़ था, 36 करोड़ था। और आज हमारी मुसलसल जिद्दोजहद का नतीजा कि माइनॉरिटीज का बजट रियासत तेलंगाना में 2200 करोड़ तक पहुंच गया। यह हमारी जिद्दोजहद है। और उसके साथ साथ मैं कहूंगा कि तेलंगाना रियासत की बीआरएस जो साबिका में टीआरएस थी, इस हुकूमत की दियानतदारी की एक निशानी है, सबूत है कि वो मुसलमानों की भी तरक्की, वो खुशहाली चाहती है। और यह भी एक हकीकत है कि मरकजी हुकूमत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने बजट में अक़लियतों के बजट को बढ़ाने के बजाय 40% कम कर देती है। अरे मैं ये कहना चाहता हूं, मुझे जो लोग इस आंख से देखते हैं कि मैं मुसलमान हूं, तो मैं उनसे कहना चाहता हूं, हां मैं मुसलमान हूं, लेकिन मैं हिंदुस्तानी हूं, मैं भारत का सिटीजन हूं, मैं इंडिया का सिटीजन हूं। और कोई भी मुल्क, कोई भी रियासत, कोई भी शहर, कोई भी गांव, कोई भी एक गली या कॉलोनी उस वक्त तक तरक्की याफ्ता नहीं कहलाई जा सकती जब तक के उस मुल्क, उस रियासत में रहने बसने वाले हर शहरी को तरक्की का हिस्सेदार न बनाया जाए, हर शहरी को खुशहाली में शामिल ना किया जाए, हर शहरी को अपनी जान और माल की हिफाजत की इत्मीनान न दिया जाए। आज अगर एक तरफ मरकजी हुकूमत अक़लियतों का बजट कम करती है, तो दूसरी तरफ आज अक़लियतें अपने आप को इस मुल्क में गैर महफूज महसूस करते हैं। नहीं मालूम कि कब उनको लोच लिया जाएगा, नहीं मालूम कि कब उनको मारा जाएगा, नहीं मालूम कि कब उनको पीटा जाएगा, नहीं मालूम कि कब उनके घरों को गिरा दिया जाएगा बुलडोजरों के जरिए, नहीं मालूम कि कब उनकी इज्जत और इस्मत को बाजारों में नीलाम कर दिया जाएगा। लेकिन मैं आज कह सकता हूं, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और बीआरएस और चंद्रशेखर राव साहब जैसे चीफ मिनिस्टर की वजह से मुसलमान महफूज है। उसको फिक्र नहीं है, ना अपने घर की फिक्र है, ना अपने बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र है। लॉ एंड ऑर्डर है हमारे पास। यहां पे हुकूमत हो, एक नजर से देखती है, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो। मैं मुसलमान लीडर हूं, मुसलमानों के मसाइल उठाता हूं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि मैं मेरे हिंदू भाइयों के मसले को नहीं उठाऊंगा। नहीं, मजलिस उठाती है, सबके उठाती है, एससीज के मसले को भी उठाती है। मैं इस ऐवान में याद दिलाना चाहता हूं, अभी मुझसे पहले नायक साहब ने तकरीर की और बंजारा भवन के ताल्लुक से कहा, ऑनरेबल स्पीकर सर, मैं सबसे पहला आदमी था इस ऐवान में खड़े होकर कहा कि बंजारा हिल है, बंजारों के नाम पे बंजारा हिल में बंजारों का भी एक भवन बनना चाहिए। मजलिस ने कहा था। अरे हम मजलिस ही है, चीफ मिनिस्टर साहब पर जाकर हमने कहा कि लाल दरवाजे की मंदिर के लिए 20 करोड़ रुपया दीजिए। मजलिस ही है जिसने कहा कि शिवरात्रि के वक्त हमारे हिंदू भाइयों को छुट्टी देनी चाहिए। जब ईद के बाद छुट्टी का ऐलान किया गया, वो हम ही थे। हमको यह कहकर बदनाम किया जाता है कि हम सिर्फ मुसलमानों की बात करते नहीं, हम सब की बात करते हैं। हम मुसलमान की बात इसलिए करते हैं क्योंकि गोपाल सिंह कमीशन होने दो, रंगनाथ मिश्रा कमेटी होने दो, कुंडू कमेटी होने दो या सच्चर कमेटी होने दो, सब ने कहा कि मुसलमान पिछड़ा हुआ है, पीछे है, आखिर है। एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव के हिसाब से, एक एमएलए की हैसियत से मेरी जिम्मेदारी है कि जो पीछे है मैं उसको आगे लाऊं। और जब मुसलमान आगे आ जाएगा तो अगर कोई
पसमानदा तबका या कोई हिंदू या कोई सिख या ईसाई पीछे रहेगा, तो अकबरुद्दीन ओवैसी की जबान है कि अकबरुद्दीन ओवैसी मुसलमान के लिए नहीं लड़ेगा, बल्कि वो पीछे आने वाले हिंदू के लिए लड़ेगा, ईसाई के लिए लड़ेगा, सिख के लिए लड़ेगा, उनको आगे बढ़ाने के लिए। हम ये चाहते हैं, हमारा ये काम है। और मोहतरम स्पीकर साहब, मैं आपके जरिए ये भी बात जरूर लाना चाहता हूं कि आज 2200 करोड़ अक़लियतों का बजट है और साल 2022 और 23 में 1724.69 का ऐलान बजट एस्टीमेट में हुआ। मुझे फख्र है, जो लोग कहते हैं कि मजलिस ने क्या किया, उनसे कह रहा हूं, और फख्र के साथ मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करूंगा कि बजट एस्टीमेट में 1724.69 था, एक्सपेंडिचर आज की तारीख तक 1826 करोड़ हो चुका है। मैं हुकूमत का शुक्रिया अदा करता हूं इसके लिए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन लड़ती है, झगड़ती है, तो लड़ेंगे तो किससे लड़ेंगे? अरे हम आपको अपना समझते हैं, इसलिए आपसे लड़ते हैं। अच्छे काम के लिए तनकीद भी करते हैं। जब से तेलंगाना तश्कील हुआ, सर आंध्र प्रदेश जब बना था तो उस वक्त 350 करोड़ का माइनॉरिटीज का बजट था। 2014 में तेलंगाना की तश्कील हुई, सो 1030 से अक़लियतों के बजट का आगाज हुआ। 1030। आप बताइए कि 2004 में क्या था? 2004 में 34 करोड़ था, और फिर 10 साल में तेलंगाना के तश्कील के बाद 1030। 2015-16 में 1160, 2016-17 में 1200, 2017-18 में 1226, 18-19 में 1973, 19 और 20 में 1344, 20 और 21 में 1513, और 21 और 22 में 1606, और फिर इस साल अब तक जो खर्च हुआ 1826, और आने वाले साल में 2200 करोड़। मुझे यकीन है कि 2200 भी खर्च होगा। मैं ये भी बताना जरूर चाहूंगा कि 2004 में जब मैं एमआईएम फ्लोर लीडर बनकर आया, मोहतरम स्पीकर साहब, आपको सुनकर हैरत होगी कि एससी को स्कॉलरशिप थी, एसटी को स्कॉलरशिप थी, बीसीस को स्कॉलरशिप थी। एससी, एसटी और बीसीस की स्कॉलरशिप 2000 रुपये थी। तो आपको सुन के हैरत होगी, यही कांग्रेस के दौर में मुसलमान स्टूडेंट्स की स्कॉलरशिप 41 रुपीज, 61 रुपीज, 71 रुपीज। यही मजलिस थी जिसने खड़े होकर लड़कर कहा कि हमारे भी स्कॉलरशिप्स को आप बराबर के लाइए, बीसी के बराबर लाइए, और उस लड़ाई का नतीजा इसके स्कॉलरशिप बराबर के हुए। हमारी जिद्दोजहद का नतीजा कि हमने खड़े होकर कहा कि हर कमेटी, सच्चर कमेटी भी कहती है कि मुसलमान पसमानदा है, उनको ऑन पार विद एससी एसटीज। मैं शुक्रिया अदा करता हूं चीफ मिनिस्टर साहब का कि हमारे मुतालबे पर ऐवान में खड़े होकर केसीआर साहब ने ऐलान किया कि मुसलमानों की स्कॉलरशिप को ऑन पार विद एससी एसटीज करते हैं। और आज पहले 2004 में जब मैं एमआईएम फ्लोर लीडर बनकर आया तो एमबीबीएस स्टूडेंट्स के लिए कोई स्कॉलरशिप नहीं थी, इंजीनियरिंग के लिए नहीं थी, लॉ के लिए नहीं थी। हमने लड़कर वो हासिल किया, हमने लड़कर हासिल किया। लेकिन एक रैंक था, उस रैंक के बाद नहीं दी जाती थी। तेलंगाना के तश्कील के बाद, मुझे याद है, तेलंगाना के तश्कील के बाद पहली मुलाकात हुई मेरी और मेरे पार्टी के सदर असदुद्दीन ओवैसी साहब की केसीआर साहब से। तो मैंने केसीआर साहब से कहा कि साहब एक बड़ा मसला है,
ہمارے بچوں کو اسکالرشپ جو دے رہے ہیں اس کو ایک 10,000 کے رینک کے بعد نہیں دے رہے ہیں. MBBS ہو, انجینئرنگ ہو, آرکیٹیکچر ہو, فارمیسی ہو, 10,000 کے بعد نہیں دے رہے. تو CM صاحب نے پوچھا کہ اکبر آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا صاحب ہم یہی چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے SC STs کو سیچوریشن تک دیتے ہیں مسلمانوں کو بھی دے دیجیے. فوراً اسی وقت اعلان کیا کہ 10,000 نہیں, اگر 1 لاکھ کے رینک والے کو بھی اگر داخلہ ملتا ہے تو اس کی فیس بھی حکومت دے گی. ارے بتاؤ, آج ہندوستان میں کہیں پر بھی حکومت فیس نہیں دیتی. ڈاکٹر بننے والے کو حکومت فیس نہیں دیتی, انجینئر بننے والے کو حکومت فیس نہیں دیتی, آرکیٹیکٹ بننے والے کو حکومت فیس نہیں دیتی, فارمیسسٹ بننے والے کو حکومت فیس نہیں دیتی, لائر بننے والے کو, اور بہت سارے کورسز ہیں, ساری کی ساری فیس حکومت کی جانب سے ادا ہوتی ہے. کیا کسی دوسرے ریاست میں یہ ہو رہا ہے؟ ہندوستان میں کہیں نہیں. آج ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہاں ہماری نمائندگی اور ہمارے چیف منسٹر کی وجہ سے آج تلنگانہ ریاست میں یہ کام ہو رہا ہے. نہ صرف یہ, sir, if you have to see, it was Majlis Ittihad al-Muslimin and myself who had requested Honorable Chief Minister Sahab کہ ہمارے بچے باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں. چیف منسٹر صاحب نے اسی وقت اعلان کیا کہ 20 لاکھ روپیہ اوورسیز اسکالرشپ. This house would be happy to know that almost 2,500 Muslim students have gone to USA, UK, Australia and having their higher master studies. پلین کا ٹکٹ, ہاسٹل کے پیسے, فیس, یہ بتائیے کون سی ریاست میں؟ ارے آج مجلس پھیل رہی ہے. ہمارے MLAs بہار میں, ہمارے MLAs مہاراشٹرا میں, جب ہم جا کے کہتے ہیں کہ یہ سکیمز ہیں تو ہر کوئی حیرت سے پوچھتے ہیں آپ کے پاس ہیں؟ ہاں, تو ہم یہی ان سے کہتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کی وجہ سے اور KCR صاحب کی وجہ سے کہ یہ سکیمز ریاست تلنگانہ میں ہیں. کوئی معمولی بات نہیں ہے. نہ صرف تعلیم کے میدان میں اوورسیز اسکالرشپس ہو, ایک غریب پریشان ہوتا ہے اپنی بٹیا, اپنی بیٹی کی شادی کے لیے قرض لیتا ہے, سود پہ پیسہ لاتا ہے اور پھر پریشان ہوتا ہے, تو مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر سب سے پہلے بچیوں کی شادی کے لیے مجلس کی نمائندگی پر کانگریس کے دور میں اجتماعی شادیوں کا سلسلے کا آغاز ہوا. اجتماعی شادیاں, راجشیکھر ریڈی صاحب چیف منسٹر تھے, میں ایک کمیٹی میں تھا, ہم راجستھان کو گئے تھے. راجستھان میں ہم نے دیکھا کہ اجتماعی شادیاں ہو رہی تھیں, تو میں نے آ کر بول کر وہ اسکیم کو یہاں پہ چالو کیا. اجتماعی شادیوں میں ایک دولہا بیٹھنے سے شرماتا تھا. تلنگانہ کے قیام کے بعد مجلس اتحاد المسلمین نے نمائندگی کی اور کہا کہ اجتماعی شادیاں نہیں, ہم چاہتے ہیں کہ غریبوں کو کچھ پیسہ دیا جائے. آج 1 لاکھ سے زائد پیسہ دیا جاتا ہے کلیانہ لچمی اور شادی مبارک میں. 2 لاکھ کوئی معمولی کام یا کارنامہ نہیں آنریبل اسپیکر صاحب. 2 لاکھ چلر شادیاں ہو چکی ہیں شادی مبارک میں. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. کلیانہ لچمی میں بھی شادیاں ہوئی. مجلس پر الزام لگانے والوں, مجلس نے کام کیا ہے, اس ایوان میں وقت ضائع نہیں کیا. ہم نے مسلمانوں کے مسائل کے لیے لڑا ہے. انیس الغربہ, آج اتنی بڑی عمارت تعمیر ہو رہی ہے. حکومت کا شکریہ, KCR صاحب کا شکریہ, لیکن انیس الغربہ کی لڑائی میں کب سے لڑ رہا ہوں؟ 2004 سے لڑ رہا ہوں. انیس الغربہ انڈومنٹ میں تھا, ہم نے انڈومنٹ سے وقف بورڈ کو دلایا. انیس الغربہ 500 گز زمین پہ تھا, تو ہر چیف منسٹر کے دور میں 200, 400, 500 زمین لی, اور KCR صاحب کے دور میں 3000 گز زمین ہم نے حاصل کی.
और वहां पे इमारत बनाया। अरे इस्लामिक कल्चरल डेवलपमेंट की एक बिल्डिंग गंडीपेट में 10 एकड़ जमीन दी गई, यह भी मजलिस की नुमाइंदगी पर। अरे मजलिस काम कर रही है, जामे निजामिया की इमारत मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर मंजूर हुई। मजलिस की कामयाब नुमाइंदगी। जो चीज नहीं होती है हम बोलते हैं। अचलिकास को जो माहाना तनख्वाह देते पुजारियों को, हमने कहा कि बहुत अच्छा, हम इसका इस्तेकबाल करते हैं, खैर मुकद्दम करते हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ हमने कहा कि अइम्मा और मौजूनों को भी दी जानी चाहिए। हमने अइम्मा और मौजूनों के लिए भी माहाना पैसे लाए और हुकूमत उनको भी दे रही है। हां देरी होती है, आगे पीछे होता है, लेकिन मिल रहे हैं। ये एक कामयाब नुमाइंदगी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की। और काफी जायदादों की के लिए हमने काम किया। मौलाली में रैंप मजलिस की नुमाइंदगी पे मंजूर हुआ। बाबा शरफुद्दीन साहब की पहाड़ी का रैंप मजलिस की नुमाइंदगी पर काम हो रहा है। स्लो है लेकिन हमको यकीन हो जाएगा। अजमेर शरीफ में रुबात के लिए मुतालबा हमने किया, जमीन अलॉट हो गई है, ड्राइंग्स बने हैं, परमिशन का इंतजार है। माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल्स, माइनॉरिटी रेजिडेंशियल कॉलेजेस काम हो रहा है, हजारों बच्चे पढ़ रहे हैं, तालीम हो रही है, कामयाबी के साथ चल रही है। हां मुझे यह बात का इकरार करते हुए कोई शर्मिंदगी नहीं कि मुझे भी यकीन नहीं था कि इतनी कामयाबी से चलेंगे, लेकिन आज मेरे उस यकीन को भी शिकस्त देकर कामयाबी के साथ चल रही है माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल्स। हमको खुशी है कि हमारे बच्चों को पढ़ने का इंतजाम हुआ। अच्छा काम है। अरे जो अच्छा होगा हम तारीफ करेंगे। रेजिडेंशियल स्कूल से आज जूनियर कॉलेजेस, जूनियर कॉलेजेस से डिग्री कॉलेज में भी जा रहे हैं। ऑनरेबल panel speaker, sir, but there is one concern which I want to raise, and I hope the government would make a note of this, sir. Sir, if 1,700 crores were allocated for minority welfare, sir, out of that 1,100, 1,200 are spent towards minority residential schools, 400 towards Shadi Mubarak, scholarships, overseas scholarships, pre-matric, post-matric, bankable schemes, training. All this is suffering. All this is suffering, sir. Sir, मैं आपके जरिए मुतालिबा करूंगा कि इतना पैसा खर्च होने के बाद भी शिकायत क्यों है, शिकवा क्यों है कि प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं है। प्रॉपर मैनेजमेंट नीड्स टू बी डन, कि ऑल अमाउंट शुड बी इक्वली स्पेंड। बैंकेबल स्कीम फॉर लास्ट 5 years बंद है, नहीं दी गई, नहीं दी गई। इससे पहले दरखास्तें बुलाई गई, 1.5 लाख दरखास्तें आई। अब दरखास्तें तलब की गई, 2,16,000 दरखास्तें आई हैं। तो 2,16,000 दरखास्तों को क्लियर करने के लिए 2,000 करोड़ की जरूरत है। अगर मैं गलत हूं तो बोल दीजिए कि मैं गलत हूं। अगर आप हर साल थोड़े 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 देते अगर आते, सही मैनेजमेंट करते, तो आज 2,000 दरखास्तें नहीं आ सकती। मैं इसके लिए हुकूमत से मुतालिबा करूंगा कि 120 करोड़ तो आपने दिया, और एक 200 करोड़ रुपया दीजिए माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन को। 200 और 150 है, 350, 400 करोड़ अगर मिलाएंगे तो कम से कम हम करीब 50,000 लोगों को तो लोन्स के दरखास्तों को क्लियर कर सकेंगे। अगर हम 50,000 को करेंगे तो कम से कम वो खुश होंगे। अगर नहीं करेंगे तो फिर हमसे शिकायत रहेगी, हमसे शिकवा रहेगा। आज मैं बार बार ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, आई हैव बीन रिक्वेस्टिंग एंड डिमांडिंग दैट minority finance corporation
should tie up with NAC, should have a tie-up with NIFT. We can train the Muslim woman in the field of fashion designing. We can train the Muslim youth under the NAC. Why are we not doing this? No finances are required. Only we have to have a tie-up with them. We can have a center. Honorable panel speaker, sir, if there is no space, I am coming forward to give them the space. मेरे स्कूल में 14 स्कूल है जहां पे 15,000 बच्चों को मैं फ्री पढ़ा रहा हूं। जो लोग पूछते हैं मजलिस क्या कर रही है, बिलखुसूस वो बीजेपी वाले पूछते हैं कि मजलिस क्या कर रही है, उस पूछने वाले बीजेपी के आदमी से कहना चाहता हूं 15,000 बच्चों को फ्री पढ़ा रहा हूं। क्या तुम्हारा मोदी एक बच्चे को फ्री पढ़ा रहा है अपने जेब से? नहीं, मैं पढ़ा रहा हूं। आओ, चैलेंज करता हूं, आओ चलो बताता हूं और दिखाता हूं। 15,000 बच्चे फ्री तालीम। कोई है हिंदुस्तान में? मजलिस क्या करी पूछते? अरे मजलिस ने बात किया, हमने नफरत के नाम पे वोट हासिल नहीं किया, सोसाइटी को बांट के हासिल नहीं किया, हमने काम किया। ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, I am coming forward to lend my school buildings for vocational training, sir. Intermediate education has skill and vocational training centers. I will give you space. When the NAC had come in Old City, sir, NAC never had a building. That time I gave my school space and my school building for National Academy of Construction to function at my school, and I gave my school 3 floors for them without taking a rent, without taking a single paisa. अगर आप माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन से भी आना चाहते हैं तो आइए, हम देंगे। पी पास में हम बोल रहे हैं कि मुसलमानों को हिस्सा दो। इंक्यूबेटर्स हैं, स्टार्टअप्स हैं, गिव एन अपॉर्चुनिटी टू मुस्लिम्स। वी वांट दिस एंड आई होप दैट गवर्नमेंट would make a serious note of the demands which I am saying. Sir, इसके साथ Honorable panel speaker sir, मैं ये बात भी जरूर कहूंगा आपसे कि औकाफी जायदादों के ताल्लुक से, सर औकाफी जायदादें तबाह हो रही हैं, बर्बाद हो रही हैं। Sir, through you I would request the government to please call for an information in last 2 years how many cases the Waqf board has lost, the reasons for they losing those cases, and how many Waqf lands has been taken away from the Waqf board. Sir, I am happy to say this that on MIM's demand, Honorable Chief Minister Saab had agreed for a CBCID inquiry on Waqf board and Waqf board lands. Sir, it has been more than 1 year, sir. It has been more than 1 year, almost 3 years. Sir, I would like to know what is the progress of the CBCID inquiry? How many lands or how many districts were covered by CBCID? What are the findings of the CBCID? And when is the CBCID going to come with the report? मैं बेचैन हूं देखने के लिए औकाफी जमीनों को लूटने वाले लुटेरों को हाथों में हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां देखने के लिए मैं बेचैन हूं, और मैं बेचैन हूं औकाफी जमीन को लूटने वाले लुटेरों को जेल में जाता हुआ देखने के लिए। बहुत बेदर्दी के साथ औकाफी जमीन आपको लूटा। अरे औकाफी जमीन अगर बची होती, बाकी रहती, तो हमको किसी की मदद की जरूरत नहीं, हम खुद अपने पैरों पे खड़े होके हमारी गुर्बत, हमारी मुफलिसी का खात्मा कर सकते थे। आंध्रा वालों ने तो लूटा ही लूटा, चले गए। अब सीबीसीआईडी के जरिए लुटेरों की निशानदेही होनी चाहिए। कब होगी? ऑनरेबल पैनल स्पीकर सर, ऑन द रिप्रेजेंटेशन ऑफ MIM sir,
A GO was issued, sir. A GO was issued, sir, for all district collectors, asking them to protect the Waqf land, sir, and almost all the districts have constituted that committee, Waqf Protection Committee. SP is there, the collector is there, members are there, and they are supposed to give every 15 days report to the Minority Welfare Department. Sir, through you, sir, I would like to ask the Honorable Minister for Minority Affairs. Sir, have you called for the reports from all the districts, sir? If not, sir, kindly call for the report from all district collectors. It is required so that we know how many encroachments are happening, how many cases we are losing. And sir, Honorable Panel Speaker, sir, through you, in that GO, I want one amendment, sir. Sir, you should also include one sentence saying that the collectors should also review the monthly rentals of Waqf properties. साहब 10-10 साल से किराया नहीं दिए वक्फ की जमीन पर बैठे हैं, और फिर किराया कितना 100 रुपये 200 रुपये ये भी नहीं देते. Sir, I request through you, panel speaker, sir, the minister साहब and the government should give directions to the collectors. To every month they should give a report and also monitor the rents which are supposed to be collected. Sir, I am coming up with good suggestions, sir. Sir, one more thing, sir. Sir, Waqf Board has an account officer. Who's supposed to appoint the account officer? The finance department. Every 2 years, 3 years, they are supposed to be transferred. That account officer is sitting there from last 15 years. Last 15 years. Sir, and we have to have an accountant in Waqf Board from where? Finance department. The one who has the knowledge of finance, TA, DA, everything, allowances, he can see. Sir, एक चपरासी की तनख्वाह 50,000 से बढ़ के है साहब वक्फ बोर्ड में. क्या है आप बताओ? ड्राइवर की तनख्वाह है. सरकारी मुलाजिमीन की ऐसी तनख्वाह नहीं जो तनख्वाह वक्फ बोर्ड में है. मैं बार बार कह रहा हूं, वक्फ का पैसा किसका पैसा है? किसकी जागीर है? किसी की बाप की जागीर नहीं, वो अल्लाह की जागीर है, वो अल्लाह की अमानत है. और ये लोग बैठकर वहां पे लूटते हैं, एनओसीज दे देते हैं. इंक्वायरी करिए सर, इंक्वायरी करिए. मैं तड़प रहा हूं, खाफी जमीनें तबाह हो रही है, बर्बाद हो रही हैं. क्या एक भी ईमानदार आदमी तेलंगाना में नहीं है जो इन चोरों का गिरबान पकड़ सके? करना है साहब, अगर नहीं करेंगे तो नहीं होगा. डिजिटलाइजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स होनी है. डिजिटलाइजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स नहीं हुआ. कब करेंगे? कब करेंगे? सर, आर्काइव्स डिपार्टमेंट, we have an archives department. Archives department has all the details of temple lands, details of masjid lands, details of dargah lands, details of mat ya mutka land, sab kuch hai. Sir, now in those days before independence, all the farmans, all the orders, all the muntakabs are in Persian, Farsi zaban mein. Sir, all the officials in the archives department who know Persian are retiring. So through you, I request the government, kindly give an order. All the Persian records of mosques, of temples, of mutts, of dargahs should be translated in Telugu or Urdu or English. If we lose those people, we will lose the documents. That is very important. Kindly take a serious note of this demand which I am making. It's a very serious issue, sir. Sir, I am coming with a constructive suggestion, sir. ये बहुत जरूरी है सर. मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरी इस बात पर जरूर गौर करेंगे, औकाफी जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे.
Sir, finally, sir, I am coming towards my conclusion. And before concluding, sir, once again, sir, I would like to thank the TRS government, the Chief Minister KCR साहब, मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का दर्जा दिया रियासत तेलंगाना में। हिंदुस्तान में कौन सी ऐसी रियासत है बताइए? अरे हमारी तेलंगाना वो रियासत है जहां पे उर्दू दूसरी सरकारी जबान है। यह खुद इस बात की इसका सबूत है कि उर्दू वालों से मोहब्बत है। उर्दू को मुसलमानों की जबान की नजर से ना देखें। उर्दू मीठी जबान है, सबकी जबान है, और उर्दू को सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिया। मैं चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करूंगा कि मजलिस की नुमाइंदगी पर पूरे सरकारी कलेक्ट्रेट्स में, मिनिस्टर्स की पेशियों में, हर जगह उर्दू ट्रांसलेटर्स का उसी वक्त उन्होंने ऐलान किया और जियो निकाला और तखर्रुर भी हुआ। शुक्रिया। पैनल स्पीकर सर, आपने ये किया, इसके लिए शुक्रिया। लेकिन सर, जिस तरीके से ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन है हमारे पास, वैसी सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज के इंप्लीमेंटेशन के लिए एक कमीशन बनाई, so that commission can monitor and see the proper implementation of Urdu. This is very important. अगर वो नहीं हो सकता तो sir, we have an official language commission, or we already have official language commission which sees that Telugu is implemented in all walks of life, in all offices. आप उसी ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन में एक उर्दू वाले का भी आप एक मेंबर के तौर पे ला दीजिए और ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन को बोल दीजिए कि यू हैव टू सी द तेलुगु एंड उर्दू बोथ टुगेदर इज इंप्लीमेंटेड इन द स्टेट। ये भी कर सकते हैं सर। थ्रू यू आई वुड लाइक टू मेक अ रिक्वेस्ट सर। वी हैव पब्लिक सर्विस कमीशन। अर्लियर वी हैड अ मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन देयर। टुडे पब्लिक सर्विस कमीशन में मुसलमान रुकन नहीं है, एक मुसलमान को डाल दीजिए सर। माइनॉरिटी कमीशन नीड्स टू बी कॉन्स्टिट्यूटेड। आई होप दैट माइनॉरिटी कमीशन विल बी कॉन्स्टिट्यूटेड। उर्दू एकेडमी नीड्स टू बी कॉन्स्टिट्यूटेड। एकेडमी कॉन्स्टिट्यूट करिए सर। आपके पार्टी के लोगों को ही दे दीजिए, किसको भी दीजिए, मगर देंगे तो ये वैकेंसीज फिल होंगे सर। हायर एजुकेशन काउंसिल इज देयर सर। देयर आर 2 वाइस चेयरमैन इन हायर एजुकेशन काउंसिल। वी कैन हैव 1 वाइस चेयरमैन एज अ मुस्लिम, इफ नॉट एज अ वाइस चेयरमैन, हैव अ मुस्लिम एज अ मेंबर इन हायर एजुकेशन काउंसिल सर। दीज आर the demands which will bring in a good name to the government. It is not no financial requirement is needed for this. तो हम ये मुतालबे रख रहे हैं आपके सामने। उर्दू के साथ इंसाफ कीजिए सर। उर्दू के पोस्ट है, उर्दू के पोस्ट डीएससी सेपरेट करते बोले थे, नहीं हुआ। डी रिजर्व करते बोले थे, वो भी करिए। हमारा मुतालबा क्या है Sir? There are posts which are identified in Urdu schools for SC, STs and BCs. Sir, they are non-Urdu speaking people, sir. SC, ST, they don't know to write Urdu. Sir, they don't know to read Urdu. So we have to de-reserve those seats, bring in the open category and fill in those vacancies. Because of not filling those vacancies, the Urdu medium is suffering. I will go more broad on the subject when I speak on demands on school education, higher education. I will speak on this, sir. But जाते जाते ये अहम मसला था तो मैंने आपके सामने इस मसले को रखने की एक कोशिश की है। सर, जहांगीर पीरा की दरगाह के डेवलपमेंट के ताल्लुक से भी मैं याद दिलाना चाहता हूं कि ऐलान किया गया था, नहीं हुआ। लोकल्स अपने लैंड देना नहीं चाहते। ठीक है सर,
we should have a meeting, we should sit together, कुछ आगे कुछ पीछे कुछ कम ज्यादा, पूरे प्रोजेक्ट में अगर कुछ कमी करना है तो कम करिए, मगर उस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट कीजिए. जहांगीर पीरान. Sir, earlier we had made a request, sir, in this house of construction of new Hajj house. Land was also allotted, sir. Sir, in Congress in United Andhra Pradesh, 30 crores were sanctioned also for a new Hajj house construction. Sir, this house, Honorable Minister Saab knows, when Hajis come over here, they are facing lot of difficulties, sir. They are facing lot of difficulties, sir. Almost the entire building is half or more than half occupied by the offices. It's very less. Either you construct a new Hajj house, or if not, Honorable Panel Speaker, sir, in this house, Honorable Chief Minister Saab had promised and said that जो बिल्डिंग हज हाउस के बाजू में है वो बिल्डिंग को बनाते हैं, वो बिल्डिंग को बनाएंगे. आज तक नहीं हुआ, सर. माई सेल्फ, महमूद अली साहब, मिनिस्टर साहब, all of us, we went and we visited, we inspected, sir. It is still there, sir. वो बिल्डिंग कमजोर हो रही है. सर, बिल्डिंग को आप कंप्लीट करवाइए. मेरा आपसे मुतालबा है, मेरी आपसे दरखास्त है, और उम्मीद करता हूं कि आप इस पर भी जरूर, हुकूमत जरूर इस पर भी गौर करेगी, सर. और आगे बढ़ते हुए, कंक्लूड करते हुए, मैं ये मुतालबा भी कहूंगा कि अक़लियती नौजवान बिलखुसूस खवातीन की ट्रेनिंग के लिए एम्प्लॉयमेंट के स्कीम्स के तहत रोजगार से मरबूत कोई ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स है तो उसको करने की मैं आपसे दरखास्त करूंगा. और आईएएस और आईपीएस की ट्रेनिंग के लिए भी मजलिस ने नुमाइंदगी की थी, तो ट्रेनिंग दी जा रही है. मैं पैनल स्पीकर के जरिए मुतालबा करूंगा कि सिविल सर्विसेज कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की ट्रेनिंग के सेंटर्स भी ओल्ड सिटी और हर डिस्ट्रिक्ट में आने चाहिए. Every district has to have, sir. So now we have come up with the Owaisi scholarship. Sir, Minority Finance Corporation can have a center wherein they train the students for appearing in IELTS exams, TOEFL exams, GRE exams, all these exams. We can do that. Why aren't we doing? We have sufficient funds, sir. We can do it, sir. Sir, मैं आगे बढ़ते हुए मैं ये भी जरूर कहूंगा कि अफजलगंज की मस्जिद के लिए आपने जो पैसा मंजूर किया है, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं. और फिर आपने, सर, दिस इज द जियो, सर. I was not able to find this geo, sir. Dated 19/2/2016, sir. This Geo District Waqf Protection and Coordination Committee, sir. Sir, through you, I would like to send this geo to Honorable Minister Saab so that he can include one point in which where the collectors will monitor and send a report every month to the Minority Welfare Department, and they will monitor the rents also of the properties, sir. Sir, and I conclude by saying this, sir, a very important point which I want to bring to the notice of the government is that, sir, this is about the social welfare, the tribal welfare, backward classes welfare, sir. Sir, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सोशल वेलफेयर में अगर हम जो अलॉटमेंट हुआ है उसको देखते हैं तो वहाँ पे भी हो रहा है, खर्च भी हो रहा है. लेकिन सर, ऑनरेबल स्पीकर, सर, I would like to bring to the kind notice of the government about the BCs, sir. BCs का बहुत बुरा हाल है, सर. BCs के फंड्स एलोकेशन अगर हम देखते हैं, सर, 8 साल में the budget allocation has been 6,607.48, sir. And the expenditure, sir, Honorable Panel Speaker, sir, you would be surprised, sir. The expenditure is 417.57 only. The expenditure is very low. Sir, TSBC, Cooperative Finance Corporation, sir, expenditure 230, entire 8 years, sir. TS Most BC Development Corporation, sir, 7.08, sir.
Sir, Telangana Washerman Corp Society Federation Limited, 31.28. Construction of Dhobi Ghats, 14.85 only. Sir, if we have to see, sir, in all this, Telangana Toddy Tappers Finance Corporation, Telangana Vadera Co-op Society Federation, Telangana Sangara Uppara Co-op Society, Telangana Valmiki Boya Co-op Society Federation, Telangana Krishna Balaji Posala Co-op, Telangana Bharat Raja Co-op Society Federation, Telangana Kumari Shiva Shalivahana Co-op Society, Telangana Medera Finance Corporation, Telangana Vishwa Brahmin Co-op Society Corporation, sir. Sir, यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो it is only 6.32. I hope that the government makes a note, sir. I have a list of many federation of BCs, sir, where the allotment is zero also. BC's voice needs to be heard, sir. I stand, I scream for minorities. But now I think the time has come for MIM to stand here and scream for BCs. BCs are backward classes. They have been neglected. They need an attention from the government. They need the funds to be released, sir. BCs are screaming and shouting, sir. They want to be heard. Kindly listen to the BCs. Kindly release the amount of backward classes. These federations have not been released, sir. In all 8 years, right from 2014 to 23, sir, the total allocation was, I repeat, 6,607.48 crores. But the expenditure has been only 417.57, that is 6.32%. I hope and pray that the BC leaders rise to this occasion and make a demand to the government that BC funds are released, sir. Sir, under BC, sir, there is one category by name BCE. BCE. BC Corporation is not spending for BCA, BCB, BCC. So I can understand they will not spend for BCE also. I hope that government will make a note of this also and would spend the BC money also, sir. Sir, I have already made a request for State Public Service Commission for an appointment of Muslims, sir. And also, sir, in Higher Education Department also, I have made a request, sir. Once again, I am repeating, sir. And also, I have made a request for Official Language Commission, sir. Sir, I have also made a request, I am repeating once again, for start a scheme for Muslim entrepreneurs of the state, sir, to promote Urdu language, sir. A request to establish Urdu School of Excellence in each district with collaboration of Maulana Azad National Urdu University, sir. Sir, it is, I would also want to come on record and say that the prestigious Dairatul Marif is a renowned Arabic institution of Muslim world and internationally recognized for its work. I request the government to enhance the grant in aid for Dairatul Marif, sir. Sir, to develop, sir. Sir, I have one important point through panel speakers, sir. I want the Honorable Minister to please make a note, sir, to develop work properties in build, operate and transfer BOT mode. The government shall establish the State Work Development Corporation, on par with National Work Development Corporation by allocating some 500 crores for this developmental corporation, sir. So at least we can develop the work properties, sir. So provide livestock to Muslim community on par with backward classes, sir. Distribute land to Muslim farmers, as many of them either landless or working as farm laborers to earn livelihood, sir. Sir, I welcome that Dalit Bandhu is implemented. It is one of its kind. My party welcomed Dalit Bandhu, sir. But I request the government to please on the same lines have BC Bandhu, Minority Bandhu also, Muslim Bandhu also. If not that amount, at least give them 4 lakhs, 5 lakhs, sir. Not that much of amount. Or if not that, sir, 2000 दरखास्तें जो आए हैं, 2 लाख दरखास्तें जो आए हैं, उन पूरों को तो भी दे दीजिए फिलहाल. उनको तो भी दे दीजिए.
لوگ کہہ رہے ہیں کہ دلتوں کو 20 لاکھ دے رہے ہیں, یہاں پہ 2 لاکھ درخواستوں کو نہیں دے رہے ہیں, تو میں امید کروں گا کہ آپ اس پر بھی غور کریں گے. پرووائڈ فری پاور اپ ٹو 250 یونٹس ٹو مسلم باربرز اینڈ مسلم دھوبیز. سر کنسٹرکٹ کمیونٹی ہال اینڈ ٹریننگ سینٹرز آن پار ود BCs ٹو مسلمز آلسو. پرووائڈ بینیفٹس ٹو BCE category, Muslims and schemes of BC welfare department, sir. Sir, I have made a request once again. I want to bring to the kind notice of the government, registration office بلہ گڑے میں, اولڈ سٹی میں لائیے, اردو اکیڈمی کو کانسٹیٹیوٹ کریے, مائنورٹی کمیشن کو کریے, اور CBCID کی انکوائری جلدی ختم کروائیے. اور میں یہ بات کہتے ہوئے اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں کہ ہم یہاں جب آتے ہیں تو ہم صرف تنقید کرنے نہیں آتے, ہم کسی سے مروب نہیں ہوتے, نہ ہم کسی سے ڈرتے ہیں, ہم صرف اظہار حق کو بیان کرتے ہیں. اور حق اس لیے کہ مسلمان پچھڑا ہوا ہے, مسلمان پسماندہ ہے, مسلمان کمزور ہے, اس کو آگے بڑھانا ہر حکومت کی ذمہ داری ہے. اور کوئی ملک, کوئی ریاست اس وقت ترقی یافتہ ہونے کا دعویٰ نہیں پیش کر سکتی جب تک کہ اس ملک, اس کے ریاست میں رہنے بسنے والے ہر شہری کو ترقی کا حصے دار نہ بنایا جائے. مجلس مسلسل نمائندگی کر رہی ہے اور کامیابیوں کی ایک بڑی فہرست ہے. ہر حکمران کے سامنے, ہر حکومت کے سامنے ہم نے بے باکی سے مسائل کو رکھا, نہ صرف رکھا بلکہ لڑا, جدوجہد کی اور کامیابیاں حاصل کی. آنے والے کل میں بھی ہم یہاں آتے رہیں گے اور حق کے لیے لڑتے رہیں گے, حکومتوں کو مجبور کریں گے ہم کو سننے کے لیے, ہمارے مسائل کو حل کرنے کے لیے. I thank you very much, Honorable Panel Speaker, sir, for giving me this opportunity, sir. Thank you very much, sir.